तो गाइस तुर्की में जो अर्थक्वेक आया है वो बहुत ही खौफनाक है, जिसे आप देख सकते हैं। और वीडियो के लास्ट में कुछ ऐसा होगा जिसे शायद ही आपने कभी देखे होंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और दोस्तों ये भूकंप में कितनों की मौत हो गई, बताया जाता है कि 8,000 से भी ज्यादा लोगों की मौत हो गई है, जिसमें एक गर्भवती महिला थी, लेकिन वो इस दुनिया से जाते जाते अपने बच्चे को जन्म दे गई। और आप देख सकते हैं कितना घर तबाह हो गया है। एक घर के नीचे दबे हुए बच्ची को सही सलामत बचाया जा चुका है। ऐसे बहुत सारे बच्चे को बचाया जा चुका है और अभी भी खोज हो रही है। और ये बच्ची घर के नीचे दबी हुई थी, लेकिन भगवान की कृपा से ये बच्ची को कुछ नहीं हुआ। और दोस्तों आप भगवान से दुआ कीजिए कि जितना भी लोग नहीं मिले हैं वो सब लोग सही सलामत मिल जाए। तो दोस्तों आप भी कमेंट में इन सभी लोग बच्चे के लिए तो प्रे कर ही सकते हो। इतना प्रे कीजिए दोस्तों कि कमेंट सेक्शन भर जाए। और जो इस दुनिया में नहीं है उनके आत्मा की शांति के लिए रिप जरूर लिखना दोस्तों। थैंक यू एंड टेक केयर दोस्तों।